अच्छा मंदिर है, जाना माना मंदिर है काफ़ी। और यहाँ श्रद्धालु आते हैं, अपनी अंदर की आस्था लेके आते हैं और अपना सुख दुख भगवान के चरणों में रखते हैं और अपना जो है भगवान के चरणों में अपनी आस्था लेके चलते हैं। आपको थोड़ा हम आगे देख सकते हैं। गंगा मैया के पास में रहते हैं। ये देखिए, ये गंगा मैया है हमारी। कहते हैं मानो तो गंगा माँ, ना मानो तो बहता पानी। लेकिन बहता पानी तो वही है, लेकिन ये गंगा माँ है। ये देखो कितनी गंदी कर रखी है अपनी गंगा माँ की गोद को। तो मैं चाहती हूँ उसकी साफ सफाई हो और अच्छी तरह रखें। यहाँ पे जो गणेश जी का विसर्जन नहीं किया जाता है, काफ़ी भरा हुआ रहता है। यहाँ एकदम जगह भी नहीं होती है, विसर्जन होता है गणेश जी का। और ये जो प्राचीन शिव मंदिर है, ये काफ़ी समय का है, यानी कि सदियों पुराना मंदिर है। यहाँ जैसे नवरात्रि के वक्त से लोगों ने यहाँ पे अपना जो पूजा पाठ की सामग्री हवन का था सारा यहाँ पे एकत्र किया है गंगा माँ के रूप में। आगे हम ले चलते हैं मंदिर की तरफ आपको। शनिदेव देवता भी है, मैं नमन करूँगी शनिदेव देवता को। ये शनिदेव देवता जी है हमारे, काफ़ी बड़ा पेड़ है भगवान के। और आगे भी ये तरह आप आगे आ सकते हैं। ये इनका कुछ प्राचीन मंदिर है शिव भगवान का, इनको मैं नमन करती हूँ थोड़ा। ये भगवान, ये हमारे शिव भगवान जी है, सभी के हैं। ये देखिए, और इस मंदिर में जो है लोग आते हैं। इस मंदिर में श्रद्धालु आते हैं, जहाँ भंडारा भी होता है और हर त्योहार में और हर समय भंडारा रहता है। मैं चाहती हूँ कि भगवान की आस्था सभी के मन में बसी रहे। इसी के साथ सुचिता दी।